दोस्तों, अकरकरा औषधीय गुणों से भरपूर भारतीय पौधा है जिसका उपयोग आयुर्वेदिक, यूनानी और अन्य जड़ी बूटी आधारित चिकित्सा पद्धति में होता है। औषधि के तौर पर मुख्य रूप से इस पौधे की जड़ का इस्तेमाल होता है। अकरकरा पुरुषों की समस्या के लिए मुख्य रूप से लाभकारी होती है। तो आइए जानते हैं अकरकरा के मुख्य फायदों के बारे में। नंबर 1, कामेच्छा बढ़ाने में उपयोगी है। अकरकरा में कामेच्छा बढ़ाने वाले और शुक्राणु बढ़ाने वाले गुण होते हैं। यह एंड्रोजन के स्राव को प्रभावित करने के साथ साथ एंड्रोजन अधिक बढ़ाने में भी मदद करता है। अकरकरा के जड़ में एल्काइल अमाइड की भरपूर मात्रा पाई जाती है जो टेस्टोस्टेरोन की मात्रा बढ़ाने में सहायक होती है। इस तरह अकरकरा पुरुषों में कामेच्छा बढ़ाता है। नंबर 2, स्तनभन दोष दूर करें। नपुंसकता और स्तनभन दोष के इलाज के लिए अकरकरा अच्छा उपाय है। इसमें सिल्डेनाफिल के जैसे गुण होते हैं, लेकिन यह ब्लड प्रेशर नहीं बढ़ाता। सिल्डेनाफिल की तुलना में अकरकरा में दुष्प्रभाव कम होते हैं। यदि इलाज के लिए सिर्फ अकरकरा का ही उपयोग किया जाए तो कुछ सप्ताह बाद इसका असर कम होने लगता है। इसलिए इसका अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए इसका उपयोग अश्वगंधा और कौंच के बीज के चूर्ण के साथ किया जाना चाहिए। नंबर 3, गले की खराश ठीक करें। अकरकरा के पानी के साथ गरारा करने से गले की खराश ठीक होती है। गरारे का पानी तैयार करने के लिए 250 मिलीलीटर पानी में 10 ग्राम अकरकरा की जड़ को उबालें। इस पानी से गरारे करने से फेरेंजाइटिस यानी गले में दर्द और सूजन होने की समस्या से भी राहत मिलती है। यह दांत दर्द और मसूड़े की समस्याओं के लिए भी फायदेमंद है। नंबर 4, दांतों के लिए। इसका उपयोग दांतों के लिए भी लाभकारी साबित होता है। कपूर के साथ अकरकरा की जड़ का चूर्ण मिलाकर दांतों की मालिश करने से दांत दर्द दूर होता है। नंबर 5, पायरिया से छुटकारा दिलाएं। यह जड़ी बूटी पायरिया के इलाज में भी उपयोगी है। अकरकरा की जड़ का चूर्ण सरसों के तेल के साथ मिलाकर मसूड़े पर लगाने से पायरिया ठीक होता है। नंबर 6, सर्दी जुकाम का दुश्मन है। सर्दी जुकाम में अकरकरा के जड़ का चूर्ण काले मिर्च और पीपली के साथ लेने से आराम मिलता है। अकरकरा में एंटीवायरल गुण होते हैं, इसलिए यह फ्लू के लक्षणों को कम करने के साथ साथ बंद नाक को खोलने में भी सहायक होता है। नंबर 7, वाक विकार दूर करें। बच्चों में वाक विकार यानी स्पीच डिसऑर्डर दूर करने के लिए 125 ग्राम अकरकरा की जड़ लें और इसे शहद के साथ मिलाकर जीभ पर लगाएं। बच्चे को बोलने में ज्यादा परेशानी हो तो इस उपाय को और कारगर बनाने के लिए इस मिश्रण में 125 मिलीग्राम वच भी मिला सकते हैं। नंबर 8, मिर्गी में उपयोगी है। आयुर्वेद में अकरकरा की जड़ का उपयोग मिर्गी के दौरे पड़ने की समस्या को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। कुछ अध्ययनों के मुताबिक इसकी जड़ के अर्क में सुरक्षात्मक गुण होते हैं, इसलिए यह दौरे पड़ने की समस्या को रोकने में मदद करता है।